नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सभी का दोस्त हैप्पी राइडर गजानन पाटिल। आप सभी में विराजित अंतरात्मा को मेरा सप्रेम नमस्कार। दोस्तों, हम आज आए हैं हमारी टीवीएस रोनिन 225 सीसी की बाइक है, उसका सर्विसिंग करवाने के लिए। तो यहाँ टीवीएस मैट्रिक्स सर्विस सेंटर में फर्स्ट ऑफ ऑल गाड़ी वॉश की जाती है, बाद में उसको सोप से क्लीन किया जाता है, फिर वॉश करके गाड़ी ड्राई की जाती है। क्योंकि उनका कहना है कि गाड़ी जो है सब डस्ट और हाइजीन सब निकल जाना चाहिए, गाड़ी हाइजीनिक होनी चाहिए। उसके बाद बाय एयर फ्लो गाड़ी का जो सब सेक्शन है वो ड्राई किया जाता है। गाड़ी अभी रैम पर चढ़ाए हैं। हमारे मैकेनिक है दरोगा जी, हमारे यहाँ टीवीएस मैट्रिक्स सर्विस सेंटर मीरा रोड में बहुत ही फेमस और बढ़िया हमारे बाइक मैकेनिक है दरोगा जी। हमेशा दरोगा जी ही मेरी गाड़ी सर्विसिंग करते हैं। तो दरोगा जी ने अभी जो साइड के जो पैनल्स है वो निकाल लिए हैं, ताकि एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर और बैटरी का सेक्शन पूरा उनको क्लीन करना है। ऊपर के साइड से अभी उन्होंने वो एयर फिल्टर का सेक्शन खोल दिया है। देखिए एयर फिल्टर कितना ख़राब हो गया है। लास्ट टाइम हमने उसको क्लीन कर लिया था, लेकिन अभी इस समय हमें एयर फिल्टर जो है नया ही डालना है। एयर फिल्टर नया रहने से गाड़ी बहुत ही स्मूथ चलती है। दरोगा जी ने वो एयर फिल्टर नया ले लिया है और पूरा जो सेक्शन है डस्ट आदि से जो भरा हुआ था वो निकाल लिया है। और देखिए गाड़ी कैसी रैंप पर चढ़ाई जा रही है, बहुत सुंदर सीन है। और दरोगा जी के साथ और दो भाई लोग भी लगे हैं गाड़ी की सेवा करने में, और सब लोग बड़ी लगन से सेवा कर रहे हैं। दरोगा जी अभी जो चेन कवर है उसको उतार रहे हैं, ताकि वो चेन स्पॉकेट का भी प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व करना है। बोलो, रोनिन का वीडियो कभी आएगा? रोनिन का वीडियो कभी आएगा? ओके, जल्दी आ जाएगा। थैंक यू। मैकेनिक भाई लोग मेरे अच्छे दोस्त हैं, सभी इंजीनियर लोग बहुत मेरे दोस्त हैं। तो देखिए अभी पुरानी जो चेन है वो उतारी जा रही है, क्योंकि चेन पॉकेट का प्रॉब्लम है। गाड़ी का पिकअप ठीक से नहीं हो रहा है और गाड़ी हाईवे में इतना स्पीड नहीं दे रही है। तो उन्होंने अभी जो व्हील है उसको लूज़ कर दिया है, और स्टोर में से जो एसेंशियल जो स्पेयर पार्ट्स है वो उन्होंने ले लिए हैं। और हमारे स्टोर्स के सेक्शन के जो मैनेजर साहब है वो मुझे हाय हेलो कर रहे हैं। ये फिल्टर है, एयर फिल्टर। ओके ओके। ऑयल फिल्टर है, ऑयल फिल्टर जी। ये प्लग है, प्लग है, अच्छा अच्छा। इंजन ऑयल। दरोगा जी ने अलग अलग जो पार्ट लिए हैं स्टोर में से वो मुझे बता रहे हैं। चेंज पॉकेट और कौन सा अच्छा, पार्ट मास्टर सिलेंडर किस काम के लिए उन्होंने लिया है उसका भी एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं। ओके, ये चेंज पॉकेट है। ओके, चेन पॉकेट चेन पूरा सेक्शन उतारना है, क्योंकि बाइक का पिकअप बहुत ही ख़राब हो गया है। दरोगा जी चेन पॉकेट चेन का जो बाकी सेक्शन है वो उतार रहे हैं। चेन के इस अंदर के सेक्शन में
बहुत ही डस्ट और ऑयली सब पार्टिकल्स जमा हो जाते हैं। उसको क्लीन करना अनिवार्य है, नहीं तो गाड़ी थोड़ी स्लो चलती है। देखिए दरोगा जी ये स्प्रे से वो पूरा सेक्शन क्लीन कर रहे हैं। बाद में एयर प्रेशर से सभी जो डस्ट पार्टिकल्स है वो निकाल रहे हैं। रियर व्हील का जो सेटिंग है वो चेक कर रहे हैं, और जो बुशिंग है व्हील के अंदर वो भी चेक कर रहे हैं। हमारे सुपरवाइज़र साहब मैकेनिक साहब को गाइडेंस कर रहे हैं और प्रॉपर एडवाइस कर रहे हैं, ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं। चेंस पॉकेट के जो नट बोल्ट है वो मशीन द्वारा ओपन कर रहे हैं मैकेनिक भाई। देखिए चारों नट बोल्ट जो है वो ओपन हो गए हैं। चेंस पॉकेट का ये जो सेक्शन है ख़राब हो गया था, इसलिए उसको रिप्लेस करके नया डाल दिया है। सभी नई असेंबली डाल दी गई है और ये चेन भी नया डाल दिया है। देखिए फ्रेश नया चेन है। दरोगा जी उसको सेटअप कर रहे हैं, नया लगा रहे हैं। चेंज पॉकेट के इस अंदर के सेक्शन में ग्रीसिंग कर रहे हैं ताकि वो लॉन्ग लाइफ चला रहे। यह छोटा सा महत्वपूर्ण सेक्शन को अभी टाइट कर रहे हैं, रीअसेंबल कर रहे हैं। पुराना एयर फिल्टर निकाल दिया है और नया फ्रेश एयर फिल्टर लगा दिया है। रियर व्हील का जो एक्सल है वो लगा रहे हैं और उसको ग्रीसिंग कर लिया है, उसको प्रॉपर फिट कर रहे हैं। गियर शिफ्टर जो सेक्शन है उसको अभी प्रॉपर लगा रहे हैं। उसको निकाल दिया था, अपनी जगह पे वो फिट हो रहा है।
इंजन काउल निकाल रहे हैं ताकि ऑयल चेंज करने के लिए वो कैप खोल रहे हैं। जो बॉटम का जो नट है उसको ओपन कर रहे हैं मैकेनिक भाई। देखिए जो पुराना ऑयल जो है बहुत ही ब्लैकिश और गाढ़ा काला हो गया है, उसको ड्रेन कर रहे हैं। असेंबली की जो हर एक नट बोल्ट है उसको ग्रीस लगाकर ही टाइट करना है ताकि फिटिंग भी आसान होता है और नट बोल्ट निकलते समय आसानी से निकल जाता है। चेन लुब्रिकेशन का काम चल रहा है। चेन नई डाल दी है और लुब्रिकेशन के कारण उसका फंक्शन भी बहुत बढ़िया होने वाला है। रियर ब्रेक पैड चेक किए हैं, प्रॉपर है, उसको पॉलिश पेपर से क्लीन कर रहे हैं और हाई प्रेशर एयर से उसको साफ़ सुथरा कर रहे हैं। दरोगा जी ने रियर ब्रेक का जो फिटिंग है वो प्रॉपर कर लिया है। रियर व्हील का फिटिंग पूरा कर रहे हैं और चेन की जो टेंशन है उसको प्रॉपर कर रहे हैं। पुराना इंजन ऑयल टोटली ड्रेन कर लिया है। बॉटम का जो नट है उसको टाइट कर लिया है ताकि अभी फ्रेश इंजन ऑयल टॉपअप किया जाए। हर सर्विसिंग के समय जैसा करते हैं वैसा ही ऑयल फिल्टर नया डाल दिया है ताकि इंजन की एफिशिएंसी बहुत बढ़िया हो जाती है। टीवीएस कंपनी का रिकमेंडेड इंजन ऑयल डाल दिया है। गाड़ी 15,000 किलोमीटर से ऊपर चली है, इसलिए नया स्पार्क प्लग लगा लिया है। स्पार्क प्लग की कैप, स्पार्क प्लग होल्डर नया डाल दिया है, पुराना काफ़ी खराब हो गया था। इंजन काउल अपनी जगह पे लगा दिया है। फ्रंट ब्रेक की असेंबली, मास्टर सिलेंडर, टोटली जो पार्ट है नया ही डालना पड़ा क्योंकि पुराना पार्ट काफ़ी खराब हो गया था। मैकेनिक दरोगा भाई चेन कवर अपनी जगह पे लगा रहे हैं। मास्टर सिलेंडर की टोटल असेंबली नई डालनी पड़ी क्योंकि वो फ्रंट जो ब्रेक जो है ऑपरेट नहीं हो रहा था और वो बहुत रिस्की ही था। दिस इज मैट्रिक्स टीवीएस सर्विस सेंटर, मीरा रोड। मैट्रिक्स टीवीएस सर्विस सेंटर मीरा रोड का सभी मैकेनिक स्टाफ, सब स्टाफ मेंबर, इंजीनियर, ऑफिसर्स सब बहुत मिलनसार है और बहुत ग्रेट पर्सन्स है। मुझे बहुत खुशी होती है इन सब को मिलके। इन सब के कारण ही टीवीएस बहुत बढ़िया काम कर रही है।
नमस्कार सर. नमस्कार. और कसे बढ़िया. झाली गाडी तुमची प्रॉपर? हो खूप छान आहे. टीव्हीएस मॅट्रिक्सचं आमचं जे काम आहे अतिशय छान झालेलं आहे आणि आम्ही नेहमीच तुम्हाला अप्रिशिएट करतो. थँक्यू थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच. असं करत जाऊ. थँक्यू. नक्की नक्की सर. दोस्तों, मैट्रिक्स टीवीएस मीरा रोड ईस्ट का मेरा एक्सपीरियंस हमेशा जैसा बहुत ही अच्छा बढ़िया रहा है. प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे सब मैकेनिक भाई को दिल से शुक्रगुजार है. ऑल ऑफिसर, स्टाफ thank you. मेंबर एंड ऑल टीवीएस पर्सन्स. थैंक यू वेरी मच. डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर.